नमस्ते। चलिए जानते हैं ट्रेनों, रोड और फ्लाइट से त्र्यंबकेश्वर मंदिर कैसे पहुंचे। सबसे नजदीकी रेलवे स्टेशन है नासिक रोड, जो मंदिर से 30 किलोमीटर दूर है। यहां से बस या टैक्सी लेकर 45 मिनट में मंदिर पहुंच सकते हैं। नासिक से त्र्यंबकेश्वर सिर्फ 28 किलोमीटर दूर है। मुंबई से दूरी 175 किलोमीटर है। अपनी गाड़ी या बस से आराम से पहुंचा जा सकता है। निकटतम एयरपोर्ट है नासिक का औजार एयरपोर्ट, मंदिर से 40 किलोमीटर दूर। मुंबई एयरपोर्ट से भी टैक्सी लेकर आ सकते हैं। तो ये था त्र्यंबकेश्वर मंदिर पहुंचने का आसान तरीका। यात्रा मंगलमय हो।